सूर्यलाल जी प्लीज पिक अप द कॉल। सूर्यलाल जी आपका फोन आया है, प्लीज फोन को रिसीव करिए और बात करिए। बहुत ही जरूरी बात करनी है सूर्यलाल भाई, प्लीज पिक अप द कॉल। सूर्यलाल भाई आपको कब से फोन बज रहा है? थोड़ी सी टाइम निकालकर फोन को रिसीव करिए। सूर्यलाल भाई प्लीज पिक अप द कॉल। अर्जेंट बात करनी है सूर्यलाल भाई, प्लीज पिक अप द कॉल प्लीज।